क्या आप जानते हैं दुनिया के सबसे अजीबोगरीब जानवरों के बारे में? फैक्ट 1। स्लॉथ को दुनिया का सबसे आलसी जानवर माना जाता है। ये दिन भर पेड़ पर लटककर सोता रहता है। फैक्ट 2। मेडागास्कर पूर्वी अफ्रीका का एक ऐसा देश जहां 90% जानवर सिर्फ यहीं पाए जाते हैं। फैक्ट 3। गोरिल्ला। ये पानी से इतना डरते हैं कि पीते भी नहीं। इनकी प्यास फल और पौधों से बुझती है। ऐसे ही कमाल के फैक्ट्स के लिए हमें फॉलो और सब्सक्राइब करें।